हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेड इन वर्ल्ड की एक और नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे टोरेक्स टेबलेट के बारे में। हम आपको बताएंगे यह गोली किन किन रोगों में आराम करती है, इसका कंपोजिशन क्या है, इसकी डोज क्या है और यह गोली आपको और किन किन नामों से मिल सकती है। दोस्तों, टोरेक्स टेब को टर्क फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फेन 10 mg, फेनाइलप्रिन 5 mg और क्लोरफेनिरामाइन 2 mg होता है। इस कॉम्बिनेशन का प्रयोग खांसी जुकाम में किया जाता है। यह दवाई खास तौर से ड्राई कफ, जिसे एलर्जिक कफ या सूखी खांसी भी कहते हैं, उसके इलाज के लिए किया जाता है। ये गोली गले में खराश, खांसी, नाक बहना, गले में खुजली आदि में भी फायदा करती है। बात करें इसकी डोज की तो यह एक गोली सुबह और एक शाम अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ले सकते हैं। इस दवाई को खाना खाने के बाद लेना चाहिए। इस दवाई को लेने से नींद आ सकती है, तो आपको इसे लेने के बाद ड्राइविंग या कोई मशीनरी काम नहीं करना चाहिए। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स की तो इस दवाई से उल्टी, वमन, जलन, शरीर में सुस्ती, मुंह सूखना आदि हो सकता है। प्रेगनेंसी, ब्रेस्ट फीडिंग और किडनी और लीवर के गंभीर रोगों में इस दवाई का प्रयोग नहीं करना चाहिए। बात करें इसके रेट की तो यह गोली आपको 70 रुपये की एक स्ट्रिप मिल सकती है। इसकी एक स्ट्रिप में 10 गोलियां होती है। यह दवाई मार्केट में और भी कई नाम से आती है, जैसे टस्क्यू DX टेबलेट, कोडिस्टार DC टेबलेट, चेस्टन कोल D+ टेबलेट। दोस्तों, यदि दवाइयों से रिलेटेड इसी तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।